अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। स्वागत तो करो हमारा। हो गया निकलने लग गया दुकान की तरफ। इंशाल्लाह ताला बशर्ते ज़िंदगी 10 से 12 मिनट में दुकान पे पहुंच जाएंगे ना। तो जब तक हम दुकान पे पहुंचे अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। बाकी इंशाल्लाह ताला जो भी आज के दिन की मसरूफियात होगी आपको साथ में बताते रहेंगे, मुखातिब करते रहेंगे। पहुँचते हैं दुकान में पहुँच गए फिर इंशाल्लाह ताला आपसे मुखातिब होते हैं। A few moments later. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। ये है जी दही भल्ले, ये खजूर आ गई जी, पेप्सी नाइस। साथ में ये दही, पकौड़े, समोसे एंड 7 अप। 2000 years later. ठीक है जी, ये गाड़ी है, ये काम है इसका। ठीक हो गया, होंडा अकॉर्ड गाड़ी है, इसका हमने ये चीज़ें रिप्लेस करनी है। आपको बताते हैं क्या क्या रिप्लेस हो रहा है, आप लोग में देख भी लो। और मज़ीद मालूमात के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो, ठीक है। और कमेंट में बताओ जो भी फॉल्ट वगैरह जहाँ पे फंसे हो गए। इलेक्ट्रिशियन का काम है, इंशाल्लाह ताला जहाँ तक मुझे नॉलेज है मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। ये है जी गाड़ी होंडा अकॉर्ड है, ठीक है जी। काम इसका बताते हैं आपको। इसका ये कंप्रेसर खोलना है, कोयल ख़राब है वो चेंज करनी है। फ़ैन वगैरह हमने सारा कुछ खोल दिया हुआ है, ये पड़ा हुआ है सारा कुछ, ठीक है। जैक वैक लगाया हुआ है, ठीक हो गया जी। ये है जी कंप्रेसर, समझ रहे हो ना? ये हमने करना चेंज, ठीक है जी। लेके चलते हैं अंदर और ये कोयल चेंज करते हैं इसके अंदर वाली। ये है जी कंप्रेसर, ठीक है जी, यहाँ से निकालना है, ठीक हो गया। लेके चलते हैं, ये सारा कुछ खोलेगा, अंदर कोयल है, ये चेंज करनी है हमने। आज वो अंदर रिपेयर हो रहा है, ठीक है। हम इधर सब कुछ और दिखा देते हैं, ये लगे हुए हैं, ठीक हो गया। ये इसका होंडा अकॉर्ड है, ये सारा सौदा सामान है। बोलो कि ना बोलूं? बोलो। बच्चे हो हैं। 1 eternity later. लो जी माउंदियो बच्चे बन गए, ले आए हैं हम, ठीक हो गया। ओके है जी, ये हम ले आए हैं। अब इसको गाड़ी के अंदर फिट करते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ के, फिर आगे चलते हैं। जो भी मसरूफियत होगी आपको बताएंगे। गाड़ी है, होंडा अकॉर्ड है, ये रहा कंप्रेसर, लगाते हैं फिर आगे चलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखो, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलो। अरे कहना क्या चाहते हो? तो जी कंप्रेसर हम करने लगे हैं फिट, रिपेयर कर दिया हमने अभी, ठीक हो गया जी। अब इसकी फिटिंग करते हैं बिस्मिल्लाह फाइनल। लो जी फाइनली तकरीबन फिटिंग हो जा रही है, ठीक है जी। कंप्रेसर फिट करके फिर पाइप लगाते हैं, बेल्ट चलाते हैं, फिर इंशाल्लाह थोड़ा ये फैन वगैरह फिट करके आगे चलते हैं, ठीक हो गया जी। ये गाड़ी है जी, होंडा अकॉर्ड गाड़ी है, ये देख लो होंडा अकॉर्ड, ये गाड़ी है। इसका हम कंप्रेसर प्लेस कर रहे हैं। उसके पास पुराना पड़ा हुआ था, वही लेके आया, उसका सामान उतार के हमने लगा, ठीक है। ये पुराने का सामान है, ये हमने रिप्लेस किया अभी। एक ये होगी पुली यानी कि मकरा, ये हो गया क्लच और ये होगी कोयल। मेन इसका फॉल्ट ये था, लेकिन हमने तीनों चीज़ें रिप्लेस कर दी हैं, ठीक हो गया। ये ख़राब है कोयल, ठीक है, ये हमने रिप्लेस कर दिया सारा कुछ। ये सामान हमने रिप्लेस किया है 1, 2 एंड 3, ठीक है।
ये ख़राब थी, बस ख़राब थी कोयल। दैन हमने ये तीनों चीज़ें रिप्लेस करती हैं एक ही दफ़ा। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। ठीक हो गया। ये गाड़ी है, ठीक है, मोटा पार्ट। मुझे अभी कंप्रेसर लेके चलते हैं और हवा भरते हैं, लेके चेक करते हैं, नहीं हुई तो फिर गैस डालेंगे। हवा भरी जा रही है अभी। साथ में फैन फिट हो रहा है, कंप्रेसर फाइनल हो गया, बेल्ट वेल्ट लगा रही है, पाइप लगा रही है फाइनली सब। A few moments later. अभी चेक कर लिया हवा भर के, बिल्कुल फाइनल फिटिंग मुकम्मल है। ठीक है जी, ओके है सारा कुछ। लो जी, गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे, अभी वैकम कर दिया, स्टार्ट करके और गैस फिल करते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गई, एसी ऑन करवाते हैं, गैस फिल करते हैं। गैस देंगे तो फिर ये फैन चलेगा और कंप्रेसर चलेगा, उससे पहले नहीं चलेगा। ठीक हो लो जी, फाइनल हो गया, गैस फिलिंग कर दिया हमने। अभी गैस उतारते हैं और व्लॉग को एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।